नंदनकानन भितर ट्रेन सिस्टम कर मिनी ट्रेन यहाँ तो ये मिनी ट्रेन ने आम पूरा नंदनकानन जो जंगल टाक बुली पारे 70 सीटर ना 70टा सीट अच्छे ये तो 70टा सीट अच्छी चाइल्ड मान 30 टंका आडल्ट अच्छी 50 टंका एंड को पलि आसिले ये बोटिंग व्यवस्था अच्छी तो जे चाहिए आप चाहिए बोटिंग करेंगे आम आस बोटिंग करेंगे लक्ष्मी रही आम लीडर पूरा पूरा से बोटिंग टाक कौन पैडलिंग टाक पूरा से संभाल लक्ष्मी संभाल तो देखिए देखिए आउ पानी भितर आम मोबाइल नबुनी तो मोबाइल रखी ये जस्ट गेट अपोजिट पूरा लास्ट को पलि आसिले बोटिंग फैसिलिटी अच्छे बोटिंग करिए आम देखिए ये देखिए तुम रॉकवे यहाँ सेपटे रॉकवे भाई आ कहना जेटा केवेठू कौन आम पछर आसलु स्टार्ट होता वर्षा चलती आउ माने केते कौन यार प्राइसटा रोचे टिकेट केते कौन रोचे अच्छा तो गाई देखी पारे ये आम भल ड्राइवर भाई मत अच्छा आम देखू केमी चलाऊँ सी तो मजा आसो जो जंगल सी कहले हरिण अच्छा सब हरिण देखेबे तो थैंक यू भाई तो यहाँ हूँ देखी पारे यहाँ ड्राइवर ये ड्राइवर होगी चलेबे तो यहाँ हूँ तार रास्ता तो आम जीवु बर्तमान आम आम सीट धरबू ट्रेन छाड़ बर्तमान ये आम लक्ष्मी ये बस जाए झरका पाख सीट नहीं जाए लक्ष्मी या मैंने मो पर जगह रखन या छोड़ सरोज लभर बॉय लक्ष्मी ट्रेन केमती लगला तुझे हाँ आगक अच्छे कौन हरण फरण आप देखिए वीडियो माध्यम अच्छा देखो ये बाहर सब ट्रेनटा स्लो स्लो चलती लोक आहरी बस गुड़ाए लोक बस देखी पारे ट्रेन भितर तो ओडिशा गवर्नमेंट ये गोटे भल प्रोजेक्ट माने ये सरोज कौन कौन कहीं कौन नहीं ये ट्रेन टी बेसी बड़ नुह जस्ट ट्रेन आकारटा तो झरका पाखर देखी पार जेहेतु एमाने डोर खोलिया मना कर तो देखिए केवल जंगल अच्छी आउ कि ना सेमती बेसी किसी ना बट वी आर एंजॉयिंग रियल वी आर एंजॉयिंग द व्यू ऑफ जंगल so finally we reached at the end of the node it also the starting point and the end point also we can say it like that in the end I will say we enjoyed very well people are waiting for the next traveling where outlook okay this is the outlook of train people are getting out Saroj is also tired okay we are going